मैं जानवी और आप सभी का जानवीज आरोग्य भरारी में बहुत बहुत स्वागत। बारिश के मौसम में हवा में नमी, ठंड और कीटाणुओं की बढ़ोतरी के कारण सर्दी, जुकाम, खांसी, गले का दर्द, बंद नाक ऐसी कई श्वसन तंत्र की बीमारियां जोर पकड़ने लगती हैं। ऐसे में इन सभी पर घरेलू नुस्खे काफी असरदार होते हैं। इसलिए आज हम इन सभी बीमारियों पर कौन से घरेलू उपचार कर सकते हैं, इस बारे में जानकारी लेंगे। सर्दी, खांसी, गले का दर्द ऐसी कई श्वसन तंत्र की बीमारियों पर अदरक लहसुन का मिक्सचर बहुत ही ज्यादा असरदार होता है। इसमें पावरफुल हीलिंग प्रॉपर्टीज होते हैं। ये बनाने के लिए आधी छोटी चम्मच अदरक लहसुन का रस ले, उसमें आधा चम्मच नींबू रस डाल दे, फिर थोड़ी सी हल्दी और 1 चम्मच शहद डाल दे और ये मिक्सचर अच्छे से मिला ले। ये मिक्सचर हम अगर दिन में 3 बार लेते हैं तो सर्दी खांसी पूरी तरह से ठीक हो जाती है। अदरक लहसुन का रस आप हर बार फ्रेश भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आप बिजी हैं तो आप एक ही बार में उसे बनाकर फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं। ये बनाने के लिए अदरक और लहसुन दोनों सेम क्वांटिटी में ले और उसे मिक्सर में दरदरा पीस कर उसका रस निकाल ले। फिर आप इसे फ्रिज में स्टोर करके जब चाहे आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे 2-3 दिन में ही सर्दी, खांसी, गले का दर्द पूरी तरह से ठीक हो जाता है। कई बार ऐसा होता है कि आधी रात में हमें अचानक से खांसी का दौरा पड़ जाता है, खांसी रुकती ही नहीं है। ऐसे वक्त अगर आप मुंह में थोड़ी सी यानी 1/4 चम्मच हल्दी अगर रख ले और उसे चूसते रहे तो आप देखेंगे कि चुटकियों में ही खांसी रुक जाएगी और गले के दर्द में भी आराम मिलेगा। ये उपाय आप जरूर करके देखें। इसी प्रकार हल्दी वाला दूध भी श्वसन तंत्र की सभी बीमारियों पर काफी असरदार होता है। ये एक नेचुरल एंटीबायोटिक का काम करता है। ये दूध बनाने के लिए 1 कप दूध ले, उसमें आधा कप पानी डाल दे, फिर उसमें 1/4 चम्मच हल्दी और 2-3 काली मिर्च थोड़ी सी कूट कर डाल दे। फिर ये दूध उबाल कर 1 कप कर ले और फिर ये दूध आप रात के सोने से पहले ले सकते हैं या फिर आप दिन में 2 बार भी ले सकते हैं। इससे आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी और गले का दर्द, गले का सूजन, इसमें आपको आराम मिलेगा और उसके साथ ही सर्दी, खांसी, अस्थमा ऐसी कई बीमारियों में आपको जल्दी आराम मिलेगा। अगर सर्दी के कारण बंद नाक की परेशानी हो रही है तो बेड पर लेटकर सिर शरीर से थोड़ा सा नीचे की ओर, पीछे की ओर झुका कर ले जाए और अपनी दोनों नॉस्ट्रिल्स में 2-3 बूंदे नारियल तेल की, शुद्ध नारियल तेल की डाल दे और थोड़ी देर ऐसे ही इसी पोजीशन में लेटे रहे। आप पाएंगे कि थोड़ी ही देर में जो कफ है वो ढीला हो गया है और आपके मुंह और नाक के जरिए वो निकल जाता है और बंद नाक भी खुल जाती है। श्वसन तंत्र की सभी बीमारियों पर अजवाइन भी काफी असरदार होती है। हम अजवाइन की पोटली का इस्तेमाल कर सकते हैं। अजवाइन की पोटली बनाने के लिए कोई भी एक कॉटन का या मलमल का रुमाल ले ले, उसमें 2 चम्मच अजवाइन थोड़ी सी भून कर डाल दे और इसमें 2-3 पीस कपूर के डाल दे। अगर आपके पास भीमसेनी कपूर है तो उसका इस्तेमाल करें क्योंकि वो बहुत ज्यादा इफेक्टिव होता है। फिर इसकी पोटली बनाकर इस पोटली को सूंघने से बंद नाक खुल जाता है, सर्दी जुकाम में आराम मिलता है और उसके साथ ही अगर सिर दर्द हो रहा हो तो वो भी जल्दी ठीक हो जाता है। इसी प्रकार अजवाइन और कपूर का तेल भी काफी इफेक्टिव होता है। ये तेल बनाने के लिए आधा कप या तो तिल का तेल ले, अगर ना हो तो नारियल का तेल ले, उसमें 2 चम्मच अजवाइन डाल दे और 2-3 पीसेस कपूर के डाल दे। फिर ये तेल अच्छे से गर्म कर ले। ये तेल थोड़ा गुनगुना होने के बाद रात को सोने से पहले पीठ पर, सीने पर, अपने फोरहेड पर और पांव के तलवों पर लगाकर हल्के हाथ से मसाज करे और फिर सो जाए। इससे सर्दी, जुकाम, खांसी में आराम मिलता है। कफ पतला हो जाता है, छाती में जो जमा हुआ कफ होता है वो निकल जाता है और इसी के साथ अगर आपको सिर दर्द है, बदन दर्द है या फिर जोड़ों का भी दर्द है तो उसमें भी काफी आराम मिलता है। सर्दी, खांसी, अस्थमा ऐसी कई श्वसन तंत्र की बीमारियां जल्दी ठीक करने के लिए वातावरण शुद्ध होना काफी जरूरी होता है और इसलिए हमें घर में धूप हमेशा जलाना चाहिए। हमें धूप में कपूर, अजवाइन, नीम के पत्ते, गुग्गुल और घी का इस्तेमाल करना चाहिए। इससे हवा में जो कीटाणु होते हैं, वायरसेस, बैक्टीरियाज होते हैं, उनका खात्मा होता है और इसी वजह से हमें जल्दी से आराम भी मिलता है। सर्दी, खांसी, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा इन सभी में काफी आराम मिलता है। इन सभी के साथ भरपूर पानी, नींबू पानी, हल्का आहार, प्रॉपर नींद और आराम लेना भी बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। तो फिर अगर आपको ये सारी तकलीफें हो रही हैं, तो टेंशन लेते रहने से बेटर है कि आप इन असरदार घरेलू नुस्खों का प्रयोग करें और अपना खुद का और अपने परिवार का ख्याल रखें और लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।